अदरक है, जो कि मैंने कद्दूकस कर लिया है। ये इस प्रकार से कद्दूकस कर लिया है। अब इसको मैं एक पैन में डालकर गरम कर लूंगी। इसको मिक्स करके गैस में अच्छे से गरम कर लूंगी। गैस का फ्लेम खोल दिया है। धीमी फ्लेम पे मैं इसको पका लूंगी। स्लो फ्लेम पे इसको पकाऊंगी। दबा को अच्छे से पकाना है। आप ज्यादा क्वांटिटी में इसे बना सकती हैं। मैंने आपको सिर्फ डेमो दिखाया है, आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकती हैं, अपनी ज़रूरत के अनुसार बना सकती हैं। देखिए, ये हमारी अदरक, गुड़ और अजवाइन की चटनी तैयार हो गई है। अब मैं फ्लेम को बंद कर दूंगी। हमारी चटनी रेडी हो गई और इसको मैं एक कटोरी में शिफ्ट कर दूंगी। फ्रेंड्स, इसे आप सुबह ब्रेकफास्ट के बाद, लंच के बाद और डिनर के बाद इसे खाना है। और खाने के बाद पानी बिल्कुल नहीं पीना है। इसे खाने से आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी और खांसी चली जाएगी, सर्दी भी चली जाएगी। फ्रेंड्स, आप इसका इस्तेमाल कीजिए और फिर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।